अगर आप भी सोते समय बहुत ज्यादा मात्रा में खर्राटा मारते हैं, जिससे कि आप और आपके आसपास के लोग अच्छे से सो नहीं पाते हैं, तो सोने से पहले ये ड्रिंक जरूर ले लेना, जिससे आप आराम से सो सकते हो। आपको खर्राटे कभी नहीं आएंगे। आपको करना क्या है, बस 1 गिलास पानी में 5 इलायची ले लेना है, फिर चुटकी भर हल्दी और चुटकी भर जीरा ऐड कर लेना है और अच्छे से बॉईल करके इस पानी को पी लेना है। फिर आपको रात को सोते समय खर्राटे कभी नहीं आएंगे। तो ये नुस्खा बहुत ही सिंपल और कारगर है, तो इसे ट्राई जरूर करें और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें।